So I hope that the last lecture was very interesting और आपको सारी चीजें सर ने जो समझाई वो एक्सप्लेन हो गए, मतलब सर ने बताया वो यू अंडरस्टूड. नाउ अगेन हम लास्ट लेक्चर में एक डेरिवेशन किया था जिसका आपको मैंने कहा था एक पीपीडी या फिर आपको डेरिवेशन वापस एक बार रिवाइज कराऊंगा एंड देन वी कैन स्टार्ट द नेक्स्ट पार्ट. या एवरीवन गुड मॉर्निंग, सीइंग योर मैसेजेस सो सो नाइस दैट एवरीवन आर रिप्लाइंग. सो अ वेरी गुड मॉर्निंग एंड वी कैन स्टार्ट द डेरिवेशन. हम थोड़ा सा एक पहले पार्ट रिवाइज करेंगे एंड विद इन 5 मिनट्स वी विल स्टार्ट द नेक्स्ट टॉपिक. आज हम क्या लर्न करने वाले हैं? So what we are going to learn the derivation for axis. हमने जो last time पे पढ़ा था derivation for axis क्या है, circular coil के अलावा axis क्या derivation होता है, उसका मैं PPT form भी दिखा होगा आपको और आपको ये derivation लिखना है. And उसके बाद हमें learn करना है what is the next topic, that is what is galvanometer. Okay, let's start. So सब student को मैंने last time ये derivation सिखाया था, that is what is the magnetic field for a current carrying coil at a point along its axis. So मुझे लगता है सब लोगों को मैं पहले एक पीपीटी दिखाता हूँ. So you start writing, आपको लिखना है, आप नोटबुक रेडी रखिए. So that you can write the derivation of topic लिख सकते हो. Are you able to see the screen properly? ये आपको लिखना भी है. पहले मैं एक्सप्लेन कर देता हूँ पहले चार पॉइंट्स. फर्स्ट पॉइंट, व्हाट इज फर्स्ट पॉइंट? कंसीडर अ सर्कुलर कॉइल हैविंग रेडियस ए एंड सेंटर ओ फ्रॉम विच करंट आई फ्लोज इन एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन. I explained in last lecture that it can be a clockwise or anti-clockwise. We generally take anti-clockwise so that the magnetic field will be outward or above. So, ये depend करता है clockwise या anti-clockwise. आपको mention करना पड़ता है current किस direction में. It is not necessary that it can be आपको anti-clockwise ही लेना है, ऐसा जरूरी नहीं है. So, first point is clear. Consider a circular coil having radius A and center O, from which current I flows in anti-clockwise direction. This coil is placed at YZ plane so that center of the coil coincide along x-axis. Now, आपको समझना है YZ plane मतलब perpendicular to x-axis. The coil is placed in YZ plane and the magnetic field is. आपको मुझे लगता है स्क्रीन दिख रहा है आप साथ में. स्क्रीन दिख रहा है सबको? Are you able to see my face also? No, sir. Okay. आपको स्क्रीन के साथ ये दिखना चाहिए. मुझे लगता है आप लोग ऐसा स्लाइड करोगे तो दिखेगा. Yes, so now we can do. Yeah, but actually आपको दोनों एक साथ नहीं कर सकते. आपको फिलहाल यू सपोज टू राइट, ये सेकंड पॉइंट बता रहा था मैं. कंसीडर कॉइल इज प्लेस्ड इन वाई जेड प्लेन सो दैट द सेंटर ऑफ द कॉइल कोइंसाइड अलोंग एक्स एक्सिस एंड पी बी अ पॉइंट एट अ डिस्टेंस ऑफ एक्स फ्रॉम द सेंटर ऑफ द कॉइल. Where we have to find the magnetic or calculate the magnetic field, and let DL be the small current carrying element at point A at a distance r from the point P. अब सब लोग ये चार पॉइंट लिख लो फिर मैं एक्सप्लेन करता हूँ. Write down this four point. I can't see the PPT. आपको स्क्रीन बोर्ड नहीं दिख रहा? Who's doing that?
अभी दिखा सर, प्लीज रिमूव दैट, यहाँ मुझे दिख रहा है कौन कर रहा है, प्लीज first point is what? Circular coil having radius E and center O from which current I flows in anti-clockwise direction. The coil is placed in YZ plane so that center of the coil coincides along X-axis. Let me be a point at a distance x from the center of the coil where we have to find out magnetic field. And point number four, let DL be the current carrying element at any point A. आई थिंक सबके चार पॉइंट लिख के हो गए. Okay. Anyone left who is not written? Yes, Neetu. Baki hai. Okay. Yes. Now I think everyone has finished that. Char slide likhe ho gaya, char point likhe ho gaya. Now see this diagram. Yes, are you able to see? Board दिख रहा है अभी आपको? No sir. हाँ अभी आया. दिख रहा है sir. हाँ. So now what we learned in last lecture कि हमें circular coil का magnetic field find करना है. तो यहाँ circular coil carrying current I in anti-clockwise direction center O, कोई doubt? ये YZ प्लेन में है और ये X एक्सिस है. आपको समझता है YZ प्लेन एंड X एक्सिस इज लाइक दिस. दिस इज YZ प्लेन एंड दिस इज परपेंडिकुलर टू दैट X एक्सिस और उस पे एक पॉइंट P है विच इज एट अ डिस्टेंस ऑफ X. नाउ दिस कॉइल इज इन YZ प्लेन.
मुझे लगता है लास्ट लेक्चर से काफी बेटर है। डायग्राम डेरिवेशन वापस मैं स्लो स्लो जा रहा हूँ, विल ट्राई माय बेस्ट दैट आप ये डेरिवेशन के एक्सपर्ट हो। सर्कल बनाया एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, वाई जेड प्लेन, सेंटर ओ, रेडियस ए। देन व्हाट वाज द सेकंड पॉइंट आपने लिखा है ना, द कॉइल इज प्लेस्ड इन वाई जेड प्लेन, करेक्ट। And third point, P is a point. This is P is that point which is at a distance of x. P is a point which is at a distance of x from the center of coil. Where we have to find out what magnetic field find karna hai jahan. Ye point the magnetic field find karna. Now point number four. What is point number four? We are considering an element dl. Be the small element, current carrying element at a point P, point A. Yahan main iska naam deta hu A, which is at a distance of r from the center of the point. ये इसका डिस्टेंस क्या है इस एलिमेंट के सेंटर से आर। मुझे लगता है यहां तक डायग्राम क्लियर है। लास्ट लेक्चर में मैंने ये पार्ट थोड़ा लिखा हुआ नहीं था आपके पास, सो यू आर नॉट एबल टू अंडरस्टैंड, दैट्स व्हाई आई एम गोइंग वेरी स्लो इन दैट डेरिवेशन। चार पॉइंट समझ में आए, वापस आपके नोटबुक में चार पॉइंट देखो और ये डायग्राम देखो। Now, can you see the slide number 5? Sorry, point yes, number 5, sir. Slide second. Yes. What is written is that the angle between R bar and DL bar is 90. Then from Biot-Savart law, agar theta 90 liya, toh sine 90 is 1. Write on this point number 5. The angle between R bar and DL bar is 90 degree. Then from Biot-Savart law, magnetic field due to current carrying element ka formula hai mu 0 upon 4 pi IDL sin theta upon R square. So humne theta 90 dala. I have written that step so that you can understand. Theta 90 hai, so sin 90 is 1. Ekdam clear hai, 4 point, 5 point, 4 point theory tha. 5th point is about derivation ka start, jahan Biot-Savart law apply kiya, aur theta 90 dala. गुड मेगा अंडरस्टूड, सब लोगों को समझ में आ रहा है मुझे लगता है। पांच पॉइंट क्लियर है या सर्कुलर कॉइल लिया हमने, उसके पॉइंट पी लिया जहां हमें मैग्नेटिक फील्ड फाइंड करना था, हमने आर बार और डीएल बार के बीच में एंगल 90 का, तो साइन 90 सब्स्टिट्यूट किया 1। अब यहां से लास्ट लेक्चर में कुछ स्टूडेंट को आगे का डाउट था कि सर ये आगे कैसे हुआ, सो वी आर गोइंग टू लर्न दैट। सो मैं थोड़ा बोर्ड एंड पीपीटी दोनों मिक्स कर रहा हूँ। आर यू एबल टू सी द स्क्रीन अगेन? यस। वो ऐसा नहीं है कि आप पूरा मैं पीपीटी पे सिखाऊं, मेरे पास पीपीटी पे डायग्राम भी है, बट आई हैव टू मेक यू अंडरस्टैंड दैट डायग्राम कैसे बनाया हम। ओके, पॉइंट नंबर 5 यहां तक हो गया। पॉइंट नंबर 5 का पॉइंट क्या था कि बायट-सावर्ट लॉ के हिसाब से थीटा 90, तो साइन 90 इज 1, सो हमें मैग्नीट्यूड मिल गया पॉइंट नंबर 5 से। नाउ What is the direction of magnetic field? Magnetic field according to Biot-Savart law हमने पढ़ा था, ये अगर ऐसा element है तो यहाँ magnetic field perpendicular रहेगा इसको। ये plane में था तो ये perpendicular था, ये wire plane में था तो ये magnetic field perpendicular अंदर था। अभी wire ही board में है, board के plane में ऐसा perpendicular है, तो वो ये जो current carrying wire is perpendicular, तो मैग्नेटिक फील्ड अलोंग द प्लेन आएगा, दोनों बेसिकली परपेंडिकुलर होनी चाहिए। तो मुझे यहाँ मैग्नेटिक फील्ड ये पॉइंट पे, इसकी डायरेक्शन कैसी मिलेगी ये पॉइंट पे, सो इट इज परपेंडिकुलर टू डीएल बार एंड आर बार, डीएल बार और आर बार को परपेंडिकुलर होगा। आर यू एबल टू सी दिस परपेंडिकुलर, दिख रहा है आपको आर को परपेंडिकुलर,
पॉइंट नंबर सिक्स से ये बहुत इंपॉर्टेंट व्हाट वी आर लर्निंग डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड किसके कारण ये एलिमेंट के कारण तो व्हाट वी स्टडीड की परपेंडिकुलर होना चाहिए डीएल और आर को दोनों को कैन यू टेल मी व्हाट इज दिस मीन अब ये सबको आंसर मिल जाएगा जो लास्ट लेक्चर में डाउट था ना वो भी क्लियर हो जाएगा व्हाट इज डीएल बार क्रॉस आर बार व्हाट इज डीएल बार क्रॉस आर बार ये प्रॉब्लम है या DL sin DL R sin theta DL into R into sin theta do you remember ki A bar cross B bar is perpendicular to both A bar and B bar A bar cross B bar is perpendicular to A bar as well as B bar matlab jo inka cross product aayega wo dono ko perpendicular aayega to hamara DL hai yahan aur R bar hai yahan ye DL aur R bar ko perpendicular ye teesra aaya isliye iski direction I shown on the board ye YZ ये DL और R bar को perpendicular ये मिला। This is GB bar. Now what we are supposed to do next? हमें क्या करना चाहिए अभी next? हमें find करना चाहिए इसके ये DB bar है इसको क्या करना चाहिए resolve? किस दो parts में resolve करेंगे? जो along या वो along एक तो इस direction में horizontal and the other is vertical. ये डायरेक्शन होनी चाहिए ये डीबी बार को रिजोल्व करने वाले पार्ट तो मैंने लास्ट लेक्चर में बताया था पाई ए तो ये पाई होगा हाउ दैट इज पॉसिबल तो ये प्लस ए 90 ये प्लस ए 90 कॉमन हटा दिया तो दिस इज पाई देन दिस इज पाई देन आई एम मेकिंग दिस परपेंडिकुलर ज्वाइन करता हूं मैं तो पाई के सामने वाला क्या होगा डीबी साइन पाई Yes. तो यहां मैं dB sin phi लिखता हूं यहां ना लिखते हो यहां dB sin phi एंड इसके बाजू वाला dB cos phi Now I'd resolved dB bar into two component what is that horizontal and vertical मुझे लगता है यहां तक समझ में आया डायग्राम यहां तक समझ में आया Yes, sir. सर वो उधर फाइव कैसे आया वापिस बताओ ये है ना ये प्लस ये 90 होगा दिस एंड दिस इज 90 ये प्लस ये 90 क्योंकि ये वर्टिकल है और ये एक्स एक्सिस पे है तो ये है ये वाई एक्सिस हमारा ये एक्स एक्सिस है तो ये जो है ना ये वाला इन दोनों के बीच में एंगल क्या बनेगा और वुड बी द एंगल ये 5 है तो ये दोनों और ये था हमारा आर बार को परपेंडिकुलर था डीबी बार ये और ये एक दूसरे को परपेंडिकुलर है ये और ये सो इफ आई से दिस इज ए दिस इज बी एंड दिस इज सी तो व्हाट आई कैन से ए प्लस बी इज 90 एंड बी प्लस सी इज 90 तो व्हाट विल हैपन ये ए प्लस बी इज सेम एज ए बी प्लस सी व्हाट इज कैंसिल बी बी कैंसिल सो व्हाट इज ए सी समझा तो ये दोनों इक्वल हो गए ये अगर 5 है तो ये भी 5 है क्लियर यस या गुड सो ये 5 है सो इसके सामने वाला sin phi और इसके बाजू वाला cos phi करेक्ट पॉइंट नंबर 5 के बाद कैन राइट पॉइंट नंबर 6 नाउ Yes. Are you able to see point number 6? Yes, sir. The direction of magnetic field is perpendicular to the plane containing DL bar and R bar. जैसे मैंने कहा cross product है, तो result of magnetic field दोनों को perpendicular होगा, DL को और R bar को. आप लिखते जा सकते हो द डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड इज परपेंडिकुलर टू द प्लेन कंटेनिंग द डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड इज परपेंडिकुलर टू द प्लेन कंटेनिंग डीएल बार एंड आर बार सो द मैग्नेटिक फील्ड डीबी बार हैज टू कंपोनेंट डीबी बार के दो कंपोनेंट कौन से हैं So the magnetic field dB bar has two components, dB cos phi
is along y axis vertical upar wala and dv sin phi is along x axis. dv cos phi is along y axis and dv sin phi along x axis. So those are two component of dv bar. अब ये पॉइंट नंबर 7 जो मैंने लास्ट टाइम आपको एक्सप्लेन किया था, 7th पॉइंट क्या है, सिमिलरली कंसीडर अनदर करंट कैरिंग एलिमेंट डीएल डैश बार व्हिच इज डीएल डैश व्हिच इज डायमेट्रिकली अपोजिट टू पॉइंट ए. सो उस केस में उसका मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन कैसा होगा, उसके भी दो कंपोनेंट हो गए dv cos dv dash cos phi along y axis and dv dash sin phi along x axis. You write this point 7, I will explain that. Similarly, consider another current carrying element dl dash which is diametrically diameter के opposite end, diametrically opposite to the point A. जो हमने पहला एलिमेंट लिया था पॉइंट ए उसके अपोजिट में है. So, what will happen? The magnetic field uska bhi rahega due to this current carrying element dv dash also has two components, dv dash cos phi which is along y axis and dv dash sin phi along x axis. Okay, finish. I think everyone is finished. किसी का raise hand नहीं है. Point number 6 and 7. Someone was late join, थोड़ा सा late join किया होगा, उनके लिए बता दो. Point number 6, we are learning direction of magnetic field, जिसके दो component है. What are that? dv cos phi and dv sin phi, which is along y and x axis, which is along एक y axis के along है, एक x axis के along है. And similarly, उसके diametrically opposite point पे दूसरा एक element लिया dl dash, जिसका direction भी दो component आएगा dv dash के, again dv dash cos phi dv dash sin phi. So everyone has finished that, लिख के हो गया. I hope everyone has finished. Yes, I can see that almost everyone has written. So again, see on the board. Yahan DL dash diametrically opposite point. यहां जो पॉइंट है उसका मैग्नेटिक फील्ड यहां फाइंड करना है पॉइंट बी. सो ये डिस्टेंस ए ही रहेगा रेडियस, क्योंकि डायमीटर है तो ये ए, तो ये भी है, ये एक्स ही है, तो दिस विल बी आल्सो रिमेनिंग आर. इफ दिस इज फाई देन दिस एंगल इज आल्सो फाई. एनीवन हैज डाउट इन दिस फाई, तो ये फाई की ऑब्वियसली ये ट्राइंगल में दिस टू ट्राइंगल्स आर सिमिलर, द कॉन्ग्रुएंट एंगल्स, ये दोनों एंगल्स कॉन्ग्रुएंट रहे, तीनों साइड सेम है ना, आर एक्स ही है, तो ये भी एंगल फाइ, तो ये भी फाइ. व्हाट वुड बी द डायरेक्शन ऑफ डी बी डैश परपेंडिकुलर टू डी एल, परपेंडिकुलर टू दिस आर बार, परपेंडिकुलर टू दिस आर बार. सो व्हाट आई कैन डू इज, मैंने ये डी बी डैश बार के अगेन दो कंपोनेंट लिए. व्हाट आर द टू कंपोनेंट्स, वन अलोंग एक्स एक्सिस, द अदर अलोंग वाई एक्सिस. नाउ दिस इज फाइ, then as I explained in the diagram, ये भी phi. और अगर ये phi है तो सामने वाला dv sin phi. Very good. This is dv sin phi. I'm writing here dv dash. Actually ये dv dash है. dv dash sin phi. And उसके adjacent वाला dv dash cos phi. Cos phi. Yes. So मुझे लगता है ये अब पूरा diagram हो गया है. अगर अच्छी तरह ये diagram समझ में आया तो
यू कैन इफ यू हैव डाउट इन दैट तो अभी मुझे पूछ सकते हो. डेरिवेशन मैंने वापस पूरा डिराइव कर रहा हूँ. व्हाई आई एम डूइंग दैट बिकॉज इट इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर मार्क्स का. आप कितना भी कोशिश कर लो, मुझे इतने साल का एक्सपीरियंस है कि मैंने ये देखा है डेरिवेशन स्टूडेंट है ना लिटरली स्किप कर दे. क्यों? क्योंकि उनको पता ही कैसे करना है, एकदम आसान है. डायरेक्शन में ये जो है ना डायग्राम इसे सीखने के लिए, और जिन्हें मैंने रेजोल्यूशन सिखाया है दिस इज दैट फार बहुत ईजी है. रेजोल्यूशन आता है ना हमें, तो ये आता है हमें. आई नीड रेजोल्यूशन वाला पार्ट की कॉस साइन क्या होता है. तो आपने अगर एंगल ऑफ बैंकिंग जो कोनिकल पेंडुलम 11th स्टैंडर्ड में अगर पढ़ा हो तो उसमें भी हमने रिजोल्व किया था कॉस फाइन साइन फाइन वाला. सिमिलर कंसेप्ट इज देयर, हम लोगों ने ये रिजोल्व कर लिया. ओके, एनी डाउट इन दिस? 7 पॉइंट लिखे आपने, 7 पॉइंट्स. नाउ यू आर सपोज टू ड्रॉ दिस डायग्राम फास्ट. Good. Everyone are responding that ki apne diagram likh liya, samajh mein aa raha hai aapko. Good. Yes. Diagram drawn, Sneha, Shruti. Shruti, you have done the diagram? Good. Ashmita, finish the diagram also? Yes, sir. Me too. Okay. Great. Bahut fast ho sab log. Vivek Hatkar, very good. Done. तो आई थिंक डायग्राम समझ में आ गया आपको कि हमने मैग्नेटिक फील्ड फाइंड करा. हम लास्ट स्टेप की तरफ हैं. अब हमें लास्ट के 3-4 स्टेप्स करने हैं एंड वी गेट अ फाइनल आंसर. Are you able to see the next slide? Yes. What is point number 8? Here, both the dB cos phi and dB dash cos phi are equal in magnitude and opposite direction. So they cancel each other. Write on this point number 8. You're both dB cos phi and dB dash cos phi are equal in magnitude and opposite in direction. So they cancel each other. You're both dB cos phi and dB dash cos phi are equal in magnitude and opposite in direction. As you can see in the diagram, jinka magnitude same hai और डायरेक्शन अपोजिट है तो ये दोनों एक दूसरे को कैंसिल कर रहे हैं. बट यू कैन सी सिमिलरली द कंपोनेंट डीबी साइन फाइ एंड डीबी डैश साइन फाइ पॉइंट नंबर 9 आर इक्वल इन मैग्नीट्यूड एंड इन सेम डायरेक्शन. अंडरलाइन किया है मैंने जानबूझ के. क्या किया? अंडरलाइन. सेम डायरेक्शन, दोनों सेम डायरेक्शन में है इसीलिए what will happen, they would add up. मैंने जानबूझ के पीपीटी हैंड रिटन बनाई, क्योंकि हैंड रिटन लिख के उसका फोटोग्राफ लिया, क्योंकि आई नीड दैट कि आपको कील हो कि लेक्चर में, क्योंकि ये डेरिवेशन लिखा हुआ बहुत नोट्स में यहाँ वहाँ अजीब है. इट इज द इजीएस्ट मेथड. पॉइंट नंबर 9 इज सिमिलरली कंपोनेंट डीबी साइन अल्फा एंड डीबी साइन डैश डीबी डैश साइन साइन फाई आर इक्वल इन मैग्नीट्यूड एंड इन सेम डायरेक्शन सो दे एड्स अप. सो व्हाट विल गेट द टोटल मैग्नेटिक फील्ड ड्यू टू कंप्लीट सर्कुलर कॉइल कैरिंग एट द एक्सिस. करंट कैरिंग कॉइल के एक्सिस पे हमें क्या मिलेगा? रिजल्टेंट मैग्नेटिक फील्ड डी इज 0 टू 2 पाई ए. मैंने ये मैं डायरेक्टली आपको इंटीग्रेशन की लिमिट्स बता दी. 0 टू 2 पाई ए डीबी साइन फाई.
जैसे ही हो जाए मुझे बताएं, मैं आगे का पार्ट बताता हूँ। डन सो। डन, गुड। एनीवन लेफ्ट? गुड, आरती डन, वेरी गुड। पक्का हो गया लिख के? यस। नाउ सी यू। हमने क्या देखा, इसकी भी दो कंपोनेंट है, डीबी कॉस फाई, डीबी डैश कॉस फाई कैंसिल कर दे, डीबी साइन फाई, डीबी साइन फाई एक्स एक्सिस पे ये ऐड करेंगे, तो ये डीबी था हमारा, या डीबी डैश, दोनों के मैग्नीट्यूड सेम है, डीबी डैश एंड डीबी सेम, सो व्हाट आई कैन सी बी इज इंटीग्रेशन फ्रॉम, इंटीग्रेशन फ्रॉम व्हाट, 0 टू 2 पाई ए ऑफ डीबी साइन फाई, डीबी साइन फाई के हम टर्म ऐड कर रहे हैं और db cos phi कैंसिल हो गया, तो इंटीग्रेट करेगी हम। आर यू एबल टू सी दिस, db sin phi, व्हाट इज वैल्यू ऑफ db, म्यू जीरो अपॉन 4 पाई, यस आईडीएल बाय r स्क्वायर इनटू sin phi, व्हाट इज द वैल्यू ऑफ, दिख रहा है यहां, yes, what is the value of sin phi from this diagram, kal bataya tha kisi ne, sin phi is a by, sin phi is a by, sin phi ye diagram mein, okay aapko diagram mein dikh raha, a by r, a by x, a by x, a by r, sorry, a by r. Use it upon hypotenuse, a by r, good. So, अगर ये a by r में यहाँ substitute करता हूँ इस derivation में, यहाँ a by r. So, मुझे बताइए क्या क्या constant है? Mu zero constant है, 4 pi constant है, I current same होगा पूरे current carrying wire में, r जो distance है वो हर एक जगह जहां से आप मेजर करोगे ना वो डिस्टेंस सब जगह से सेम ही रहेगा, सो आर कांस्टेंट है और रेडियस ऑफ सर्कुलर कॉइल इज कांस्टेंट, सो बचता है डीएल, तो व्हाट विल लेफ्ट इन द, यहां म्यू जीरो अपॉन 4 पाई बाहर, बोलो आगे क्या बाहर, आई ए आर क्यूब बाहर, इन ब्रैकेट डीएल, व्हाट इज द इंटीग्रेशन ऑफ डीएल, ये वेरी गुड, 2 पाई ए, कल का लेक्चर मुझे याद है, मुझे लगता है आपको याद होगा कि इसका इंटीग्रेशन 2 पाई ए, हम ऐसे भी 0 टू 2 पाई इंटीग्रेट कर रहे थे, आई शुड राइट योर एवरी स्टेप 0 टू 2 पाई ए, सो व्हाट इज नेक्स्ट स्टेप, म्यू 0 अपॉन 4 पाई आई ए अपॉन आर क्यूब, व्हाट इज इंटीग्रेशन ऑफ डीएल 2 पाई ए, 2 पाई ए माइनस 0 टू पाई ए आएगा, करेक्ट, अपर लिमिट माइनस लोअर लिमिट, so what is the next step, क्या cancel होगा, 2 pi cancel and a become a square, तो mu zero upon ये 2 pi cancel, mu zero a square upon 2 r cube, mu zero I a square, mu zero I a square upon 2 r cube, this is the formula for the circular coil, but ये final formula नहीं है, इसमें थोड़ा हम मॉडिफिकेशन करेंगे, फॉर ये पॉइंट नंबर कौन सा था, 9 तक लिखा था आपने, 10 तक, यस सर 10 तक लिखा, 10 तक लिखा था, दिस इज 11 पॉइंट, नाउ 12 पॉइंट, फॉर एन नंबर ऑफ टर्न्स, कैन यू टेल मी फॉर एन नंबर ऑफ टर्न्स, सी हियर, वन नंबर ऑफ टर्न के लिए मैग्नेटिक फील्ड ये आ रहा है, अगर दूसरा टर्न आएगा और ऑलमोस्ट थिकनेस उस वायर का छोटा ही रहेगा, वो वायर का थिकनेस या रेडियस बहुत छोटा रहेगा, तो आप ये वायर लिया है तो इसके यहां आपने दूसरा भी एक कॉइल लिया तो उसका मैग्नेटिक फील्ड इसमें ऐड होगा, क्योंकि ये दोनों एंटी क्लॉकवाइज ही लिया है तो इसी डायरेक्शन में चाहिए आपको, तो ऐड होगा, अगर ये ऐड होगा 2-3 नंबर ऑफ टर्न्स हो गए तो 3 टाइम्स, 5 नंबर ऑफ हो गए तो 5 टाइम्स, n नंबर ऑफ टर्न्स हो गए तो n टाइम्स, तो इजीली मैग्नेटिक इंडक्शन फॉर n टर्न्स क्या आएगा, for n turns multiplying by n, yes bolo, I n is very good, mu zero to mu zero a square upon 2 r cube,
mu 0 n r a square upon 2 r cube. स्टेप समझ में आई? mu 0 n r a square upon 2 r cube. This is a magnetic induction for a circular coil along its axis. अब हम एक छोटा मॉडिफिकेशन कर सकते हैं यहाँ आर क्यूब जो आपको दिख रहा है ये आर क्यूब इसे रिप्लेस कर सकते हैं इन टर्म्स ऑफ एक्स एन ई. ये हम नेक्स्ट स्टेप में करेंगे. आप तब तक ये पॉइंट नंबर 11 लिख लो फास्ट. जिन्हें नहीं समझ में आया तब तक यू कैन आस्क. बाकी सब लिख रहे हैं तब तक अगर किसी को यहाँ एक स्टेप अगर कोई स्टेप नहीं समझ में आई इंटीग्रेट कर रहे साइन फाई का वैल्यू डाल दिया. इंटीग्रेशन में सिर्फ डीएल बचा था उसका वैल्यू 2 पाई और फिर मैंने कुछ नहीं किया सिर्फ एन नंबर ऑफ टर्म्स के लिए एन मल्टीप्लाई किया. गुड. अरे वाह श्वेता फिनिश्ड वेरी फास्ट रेसिंग लगा रहे हो आरती. गुड. एक्सीलेंट इतना फास्ट हो रहा है सबका. गुड विवेक अटकर. विवेक ली तो है ना ओम रावल. गुड दीक्षा नेहा. अब मुझे बताइए कैसा डेरिवेशन समझ में आया. ये डेरिवेशन के 11 या 12 पॉइंट्स हैं. तो बड़ा डेरिवेशन था मैंने वन बाय वन स्टेप्स करते हुए आपको बताया. आपको यहाँ अटक रहा था थोड़ा डायग्राम में तो मैंने वो क्लियर किया. कुछ लोग का लिखना बाकी अभी तक. यस ऑलमोस्ट सबका डन आ रहा है. जिसका बाकी वो रेज हैंड कर सकते हैं. ओ या बाकी है कुछ लोगों का. आई एम वेटिंग. देखो ना आराम से संस्कृति ली आराम. प्रथमेश मोरे. गुड. तन्वी दानी. तो ये 12 पॉइंट से हमने ना मैग्नेटिक इफेक्ट ऑफ इलेक्ट्रिक करंट का मेजर टॉपिक कर दिया. अभी छोटे छोटे टॉपिक्स है. आपको लगेगा अभी ये क्या 12 भी है. इसके बाद वाले टॉपिक्स काफी इजी है और एंट्रेंस से भी रिलेटेड बहुत इजी है. तब ये था मैंने चैलेंज लिया था कि कोई चीज जब सिखाने मजा आएगा. सब ऐसा वो स्टूडेंट बोलते सर आ गया हमको और बाकी स्टूडेंट क्या करते पता डरते फिर. दिख रहा है सबको? हो गया. Yes, almost everyone has done. किसी का raise hand है? Simona, Prathamesh, done? Okay, Prathamesh last. Okay. Prathamesh, hello. More, Prathamesh more बस ही. Okay, very good. So, मैं ये कह रहा था कि मैग्नेटिक इंडक्शन जो हम फाइंड कर रहे हैं तो इसमें ये सबसे बड़ा डेरिवेशन था. अगर ये 4-5 के लिए आता है तो हमें इसे रट्टा ना करना पड़े. समझ में आया? पहला पॉइंट सर्कुलर कॉइल, पॉइंट पी, सेंटर, रेडियस, फिर हमने क्या फाइंड किया ये आर, फिर हमने क्या किया इसका मैग्नीट्यूड फाइंड किया. मैग्नीट्यूड फाइंड करने के बाद थीटा 90 लेके मैग्नीट्यूड फाइंड करने के बाद हम रुक गए. हमें डायरेक्शन ये वाली इसे रिजोल्व करना पड़ा बस. और इसके डायमेट्रिकली और रिजोल्व करेगा और ये कैंसिल हो रहा है तो ये ऐड होगा. ऐड हो रहा है तो इसका इंटीग्रेशन ये स्टेप्स आएगा, ये वाला स्टेप. फिर इसके बाद मैथमेटिक्स है. सो डीएल का इंटीग्रेशन 2 पाई है एंड यू गेट अ स्टेप. अब इसके आगे के 2-3 स्टेप्स है ना वो थोड़े एक्सप्लेन करने पड़ेंगे मुझे. यस हमने लास्ट लेक्चर में पाइथागोरस अप्लाई किया था to get r in terms of a and x. But now what is r square plus r square is a square plus x square. R square is a square plus x square. So what is r? A square plus x square is 2/2. So what is r cube? A square plus x square is 2/3. ये क्यों सब्स्टिट्यूट करने का क्वेश्चन अक्सर यहाँ तक आया ना हमें समझ में आया था फिर आपने ये कॉम्प्लिकेटेड चीज डाली a square plus x square is 2/3. क्योंकि हमें जब डेरिवेशन पूछा जाएगा तो सर्कुलर कॉइल की रेडियस ही होगी और डिस्टेंस दिया होगा हमें r नहीं दिया होगा तो हमें r इस फॉर्मूला में नहीं चाहिए. तो हमने क्या किया a और x को रिप्लेस r को a और x से रिप्लेस करेंगे. तो रिप्लेस करेंगे तो क्या होगा ये यहाँ सब्स्टिट्यूट करूंगा
यस मैग्नेटिक इंडक्शन बी का फॉर्मूला बी इज इक्वल टू म्यू जीरो एन आई ए स्क्वायर आया था अपॉन टू आर क्यूब था, जहां मैं ये सब्स्टिट्यूट करता हूँ म्यू जीरो एन आई ए स्क्वायर अपॉन टू आर क्यूब की जगह ए स्क्वायर प्लस एक्स स्क्वायर इज टू थ्री बाई टू। मैग्नेटिक इंडक्शन फॉर अ सर्कुलर कॉइल का फाइनल फॉर्मूला फॉर एन नंबर ऑफ टर्म्स के साथ। नाउ मेरा एक क्वेश्चन है, क्वेश्चन ऑन क्वेश्चन फॉर ऑल चैलेंजिंग स्टूडेंट्स, फटाफट आंसर देने होंगे। मैं आपको क्वेश्चन पूछ रहा हूँ जहां आपको मैग्नेटिक इंडक्शन बताना इसी डेरिवेशन से रिलेटेड है, ओके ये स्टेप से रिलेटेड है। मैं आपको पूछ रहा हूँ इफ एक्स जीरो देन व्हाट इज बी, अगर x का वैल्यू जीरो है, आप डायग्राम भी देख सकते हो सर, जीरो जीरो हाँ जीरो रॉन्ग, x का वैल्यू जीरो है तो b जीरो नॉट डिफाइंड, मैग्नेटिक फील्ड नहीं होगी सर, हाँ फील्ड ही नहीं होगी, डिस्टेंस है ही नहीं, नहीं नहीं रॉन्ग है सर, म्यू जीरो इनटू आई अपॉन टू ए, म्यू जीरो एन आई, एन आई अपॉन टू ए सर, म्यू जीरो एन आई ए स्क्वायर बाय बाय टू इन ब्रैकेट ए स्क्वायर रेस टू थ्री बाय टू। हाँ गुड नित्या, तुमने ए स्क्वायर रेस टू थ्री बाय टू जो कहा ना, ए स्क्वायर रेस टू थ्री बाय टू सिंपलीफाई होगा, अभी तुमने कहा ए क्यूब, हाँ ए क्यूब और ऊपर ए स्क्वायर है, अरे हाँ तो फिर कैंसिल होगा, हाँ गुड वन सेकेंड, आपको ये लिखना है, पहले आप ये लिख लो ए स्क्वायर प्लस एक्स स्क्वायर ये इसके बाद वाला स्टेप्स, आपने इससे पहले वाला डेरिवेशन लिखा था 12th स्टेप तक लिखा था ना, 13th ये लिखना है, आर का वैल्यू निकाला आर स्क्वायर से आर, आर से आर क्यू, आर क्यू का वैल्यू सब्स्टिट्यूट किया हमने यहाँ एंड वी गेट दिस आंसर, फाइनल आंसर, चार मार्क का डेरिवेशन यहाँ खत्म। अगर स्पेशल केस पूछा या एंट्रेंस से रिलेटेड है तो मैं आगे जो पढ़ा रहा वो आएगा, ये तो यहाँ तक ही है। ओके डन, कम स्टेप था लिख के हो गया होना चाहिए। नाउ जिन स्टूडेंट को वो मैंने केस पूछा था व्हेन एक्स इज जीरो व्हाट विल हैपन, बी का वैल्यू म्यू जीरो एन आई ए स्क्वायर, इफ एक्स इज जीरो तो ये टर्म जाएगा तो बचेगा ए स्क्वायर, ए स्क्वायर रेज टू थ्री बाय टू, ए स्क्वायर रेज टू थ्री बाय टू ए क्यूब, ए क्यूब स्क्वायर और स्क्वायर रूट गया तो ए क्यूब, तो नीचे मिलेगा ए क्यूब, व्हाट इज ए स्क्वायर एंड ए क्यूब कैंसिल होगा तो ए बचेगा नीचे, ए बचेगा तो व्हाट इज म्यू जीरो एन आई अपॉन टू ए, ऐसा कोई फॉर्मूला देखा हुआ है आपने मैग्नेटिक फील्ड ऑफ फॉर अ सर्कुलर कॉइल एट इट्स सेंटर, सेंटर एक्सीलेंट, मैग्नेटिक इंडक्शन फॉर अ सर्कुलर कॉइल एट इट्स सेंटर का हमने डेरिवेशन देखा हुआ था म्यू जीरो एन आई अपॉन टू ए, ये क्यों आया क्योंकि आपने एक्स जीरो ले लिया, एक्स जीरो मतलब डायग्राम देखो जरा, एक्स ये पॉइंट था यहाँ पॉइंट पी सर्कुलर कॉइल के, ये सर्कुलर कॉइल से एक्सिस पे ये पॉइंट पी था जिसका डिस्टेंस एक्स था, अगर एक्स जीरो हो जाए देखो एक्स कम हो रहा है कम हो रहा है कम हो रहा है, वो कहाँ पहुंचेगा सेंटर पे, कहाँ पहुंचेगा ये, अगर ये पॉइंट पी जीरो हो जाए यहाँ आएगा, तो सर्कुलर कॉइल के सेंटर पे मैग्नेटिक इंडक्शन ये आना चाहिए ना। अगर आपने ये फॉर्मूला अच्छी तरह याद रहा है तो आपने इसमें x का वैल्यू जीरो डाल के देख लेने का ये बराबर आ रहा है क्या, इफ इट इज कमिंग प्रॉपर, ये अगर प्रॉपर आ रहा है मतलब हमारा ये फॉर्मूला करेक्ट है। लोग है ना नीचे डिनोमीटर का टू भूल जाता है, लट्टा करते हैं ना वो डिनोमीटर का टू भूल जाता है, तो आपको क्रॉस वेरीफाई करने के लिए x का जीरो डालने का और ये मैच करने का ये आपको याद रहता है, इतना फॉर्मूला बड़ा याद रहता है तो अच्छी बात है। फॉर्मूला इज म्यू जीरो एन आई स्क्वायर,
म्यू जीरो एन आई ए स्क्वायर, म्यू जीरो एन आई ए स्क्वायर ऊपर ए स्क्वायर है डिवाइड बाई टू ए स्क्वायर प्लस एक्स स्क्वायर एस टू थ्री बाई टू, क्योंकि थोड़ा बड़ा फॉर्मूला लगता है बट इतना बड़ा भी नहीं है. म्यू जीरो एन आई ए स्क्वायर अपॉन टू ए स्क्वायर प्लस एक्स स्क्वायर एस टू थ्री बाई टू, बट द फॉर्मूला म्यू जीरो एन आई ए स्क्वायर अपॉन टू ए स्क्वायर प्लस एक्स स्क्वायर एस टू थ्री बाई टू. दिस इज द फॉर्मूला फॉर मैग्नेटिक इंडक्शन एट द सेंटर ऑफ अ सर्कुलर कॉइल. यू कैन राइट द स्टेप पॉइंट नंबर 13 इफ आई एम नॉट रॉन्ग. मुझे लगता है आपने डायग्राम भी समझ लिया है कि डेरिवेशन यहाँ एंड होता है. डन सर. हाँ यस. सुना ही नहीं दिया बेटा क्या? गुड पक्का हो गया लिख के. यस आदित्य यादव. गुड यस सानिया मनस्वी पाल. गुड सबका ये डेरिवेशन लिख के हो गया. कितने पॉइंट हुए ये आदित्य? कितनी पॉइंट झाले टोटल? सर्वांना थोडं स्टार्टिंगच्या शेवटला का मी तो इनकम्प्लीट ठेवला इकडे पर्यंत आला स्टुडंटला असं वाटलं का आजचा डेरिवेशन का नाही समजला, पण तो मोठा डेरिवेशन डिराईव्ह करायला थोडा टाइम लागता. इट टेक्स सम टाइम टू अंडरस्टँड इट ट्वाइस. यू अंडरस्टँड ट्वाइस अभी आप एक बार रीड करोगे आपके लिए बहुत स्मूथ हो जाएगा लिखा हुआ पॉइंट्स आपके साथ. मैंने लास्ट लेक्चर में स्टूडेंट्स को कहा था धानू वाले स्टूडेंट्स पूछ भी रहे थे सर आपने पीपीटी क्यों नहीं भेजा, बिकॉज इफ आई सेंड यू पीपीटी तो आपको जो लेक्चर में लर्न करने का मीनिंगफुल है ना वो चले जाता है. तो स्टूडेंट कहते हैं कि वो पढ़ा था मैंने, फिर वो आधी चीज नहीं. अभी पूरा प्रॉपर हो गया है, आप रीड करते समय आपके सामने ये रहेगा. पीपीटी भी भेजूंगा मैं और आपको लिखवा भी दिया है मैंने. तो मैं आज एक डेरिवेशन टफ वाला मतलब न्यूमेरिकल कर रहा हूँ, तो मुझे लगता है आप लोगों को ये आता है कि नहीं चेक करते हैं. सो पहले इजी वाला लेता हूं. यहां करंट पास हो रहा है. प्लीज प्लीज एवरी स्टूडेंट किसी का भी नेटवर्क जाता है रीजॉइन करो फटाफट, क्योंकि अगर ये डेरिवेशन बीच में से फिर मैंने देखा लास्ट लेक्चर में स्टूडेंट पूछ रहा था सर मेरा नेटवर्क नहीं है तो बाद में समझाना मुश्किल होता है. तो अभी हम ये डेरिवेशन कर रहे हैं चार मक के लिए, ये मतलब एंट्रेंस में आता है और बारहवीं के न्यूमेरिकल में आजकल आने लगी. तो ये सर्कुलर सॉरी स्ट्रेट स्क्वायर है जिसका मैग्नेटिक फील्ड उसके सेंटर पे फाइंड करना. क्या फाइंड करना है? मैग्नेटिक फील्ड एट अ सेंटर. ये स्क्वायर है स्क्वायर जिसकी लेंथ है सपोज एल स्क्वायर, इसके सेंटर में मैग्नेटिक फील्ड फाइंड करना है. क्वेश्चन पूछा था व्हाट इज द मैग्नेटिक फील्ड for a square coil carrying current I and having length L, carrying current I and having length L, सब में करंट सेम ही रहेगा ना यहाँ से यहाँ जा रहा है, तो चारों में करंट आप देखोगे तो एंटी क्लॉकवाइज ही है. तो मैग्नेटिक फील्ड कैसा है करंट ये सॉरी क्लॉकवाइज है तो मैग्नेटिक फील्ड इनवर्ड रहेगा, तो चारों की डायरेक्शन सेम रहेगी. तो मैं नॉर्मल ऐड कर सकता हूँ. तो मुझे चार साइड है, एक दो तीन चार, चार साइड है. फाइनाइट लेंथ वायर है उसका मैग्नेटिक फील्ड फाइंड करना है. कैसे करेंगे? व्हाट इज द फॉर्मूला ऑफ फाइनाइट लेंथ करंट कैरिंग वायर के लिए मैग्नेटिक फील्ड? ये यहाँ ए था, यहाँ करंट आई था, ये हमने जोड़ा था. दिस इज फाइव टू एंड दिस इज फाइव वन एंड दिस इज आई करंट पासिंग टू दैट आई ए फाइव वन फाइव टू. चार चीजें लगती है ना मैं. व्हाट इज द फोर्थ थिंग रिक्वायर्ड? आई ए फाइव वन फाइव टू. तो हमें ये चार चीज मिल गई. ये चार चीज हमने ले ली. कौन सी चार चीज? ये डायग्राम में फॉर्मूला में सब्स्टिट्यूट करने के लिए चाहिए. तो मैं फर्स्ट वायर के लिए म्यू जीरो अपॉन फोर पाई आई बाई ए, व्हाट इज द फॉर्मूला? साइन फाइव वन प्लस साइन साइन फाइव वन प्लस साइन फाइव टू. गुड. सो मुझे ये वायर के लिए ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस ज्वाइन किया मैंने, परपेंडिकुलर डिस्टेंस
मुझे उन्होंने ना ये एल दिया है, ये नहीं दिया, तो मुझे ये निकालना पड़ेगा ई। मुझे उन्होंने करंट बोला है आई, पर ए नहीं दिया और ये एंगल्स भी नहीं दिए। सो कैन यू टेल मी व्हाट इज दिस ए अकॉर्डिंग टू स्क्वायर, स्क्वायर के ये डायग्राम में आपको पता ये कितना होगा, ये टोटल कितना होगा? एल एल, एल। तो ये कितना होगा उसका हाफ? एल बाय टू, एल बाय टू, एल बाय टू। सो व्हाट इज ए? एल बाय टू, एल बाय टू। सो ये स्टेप समझ में आया, ए इज एल बाय टू, ये 90 है, ये एंगल बाइसेक्टर राइट, ये स्क्वायर में ये एंगल बाइसेक्टर है, वेरी गुड, ये 45 45, एक्सीलेंट, ये 45 होगा, ये भी 45 होगा, ये 51 क्या होगा 45, ये समझ में आ रहा है? स्क्वायर ये ये जो है ना हमेशा डायगोनल परपेंडिकुलर होते हैं, तो ये उसका बाइसेक्टर है, तो ये 45, ये भी 45। यस सर, ये लगता है सबको समझ में आ रहा है। 51 इज 45, 52 इज 45, सब्स्टिट्यूट कर सकते हैं ये चारों चीजें। बताओ क्या आएगा नेक्स्ट शब्द? म्यू जीरो अपॉन 4 पाई आई बाय ए के जगह एल बाय टू। व्हाट इज साइन 45 प्लस साइन 45? साइन 45 वन बाय टू रूट टू। हाँ, साइन 45 वन बाय रूट टू प्लस वन बाय रूट वन बाय रूट टू, टू बाय रूट वन, वन बाय रूट टू प्लस वन बाय टू रूट टू, टू बाय रूट टू, तो ये मिला मुझे रूट टू। सो व्हाट इज फाइनल फॉर्मूला? म्यू जीरो अपॉन 4 पाई आई बाई एल, ये टू ऊपर आएगा, ये टू ऊपर आएगा, क्या मिला, क्या मिला? टू रूट टू, क्या मिला? म्यू जीरो अपॉन 4 पाई आई बाई एल, टू रूट टू। दिस इज मैग्नेटिक इंडक्शन फॉर वन वायर, ये इसका है। व्हाट अबाउट डस्ट? इसके लिए भी ये एल बाई टू होगा, यहाँ भी 45 45 आएगा, वापस इसका निकालेंगे इसका, इसका, चारों सेम हो गया मैग्नीट्यूड, और चारों की डायरेक्शन सेम है, तो चारों एड हो गए, तो चारों एड हो गए, तो 4 टाइम्स ऑफ दैट, B1 प्लस B2 प्लस B3 प्लस B4, और सब एड करेंगे तो 4 सेम है, तो 4B आएगा, तो 4B1, तो यहाँ 4 से मल्टीप्लाई, व्हाट आई विल गेट? 4 टाइम्स ऑफ B1, दैट इज म्यू 0 अपॉन 4 पाई आई बाय एल 8 रूट 2, आई बाय एल 8 रूट 2। दिस इज द मैग्नेटिक इंडक्शन फॉर अ सेंटर ऑफ अ स्क्वायर कॉइल, सेंटर ऑफ अ स्क्वायर कॉइल। मैंने एंट्रेंस वाला क्वेश्चन एकदम तुरंत सिखा दिया आपको, आपको मैंने साइन 45 ये वाला एग्जांपल बताया, सिर्फ ये एल एल बाय टू लेना पड़ा, ये एल बाय टू लेना पड़ा, और ये 45 45 लेना पड़ा, तो हमें 2√2 मिला, ये 2 ऊपर गया तो 2√2 मिला फॉर वन वायर। सेकेंड थर्ड फोर्थ चारों का मैग्नेटिक इंडक्शन का मैग्नीट्यूड सेम, क्योंकि ये एल है, ये भी एल है, ये भी एल है, ये डिस्टेंस L/2 L/2 45 45 सब में सेम आएगा। सो इफ आई एड दिस 4 टाइम्स ऑफ B1, तो ये बनेगा 2√2 का 8√2 बनेगा। व्हाट आई विल गेट मैग्नेटिक इंडक्शन फॉर स्क्वायर कॉइल एट द सेंटर? Mu zero upon 4 pi I by L. I by L. L is the length of that square coil. L is the length of the square coil. That is not perpendicular distance. Square coil का L L दिया होगा हमें. और multiply किससे करेंगे? 8√2 से. किससे? 8√2 से. A very important shortcut formula for magnetic induction for a center of a square coil. Circular coil बड़ा, square coil बढ़ रहे हो. अभी अगर n number of turns होगा तो ये square coil ऐसे n number of turns. करेक्ट, तो यहाँ बनेगा म्यू जीरो एन आई, सिंपल स्टेप। अगर एन एन टाइम दिया है वो तो आपको समस्या है, सर्कुलर कॉइल हो या स्क्वायर कॉइल हो, उसके नंबर ऑफ टर्न्स बढ़ेंगे तो उसका मैग्नेटिक इंडक्शन एन टाइम हो जाएगा। तो मुझे लगता है स्क्वायर वाला समझा, राइट डाउन। जब कोई डाउट पूछ रहा है तब तक आप लोग लिखना स्टार्ट करो। यस बोलो, अभी भी आपका आवाज है ना कट हो रहा है। आयुष, हाँ बोलो, आयुष बोल,
आयुष डाउट है ना तुला? गुड मेगा आरती फिनिश वेरी गुड. जानवी खेड़कर यस करेक्ट 13 आपने वो लास्ट टाइम का आंसर दिया. वो अभी तक आयुष तुम्हारा आवाज नहीं आया, क्या हुआ? डाउट्स किसका था आयुष? यस no doubts. Okay, Aish, thank you. ये shortcut formula समझ में आया? This is for a square coil at the center. मैं tough वाला एक lecture के end में बता रहा हूँ, triangle, equilateral triangle का. वो और tough है क्योंकि आपको geometry आना चाहिए उसके लिए. Trigonometric diagram में हमें क्या चाहिए? ये निकालना आना चाहिए और एंगल मालूम होने चाहिए. दो वैल्यूज मालूम है आपको, साइन 45 जो भी एंगल होगा साइन का ये वैल्यू सब फिट करना आ गया तो आप इक्विलेटरल ट्रायंगल के सेंट्रोइड पे फाइंड कर सकते हो. इक्विलेटरल ट्रायंगल के सेंट्रोइड पे नाउ वी आर लर्निंग स्क्वायर के बाद सर्कुलर कॉइल के बाद इक्विलेटरल ट्रायंगल. सून देयर वुड बी अ टेस्ट ऑन दिस टॉपिक. मैं बार बार ये एंट्रेंस वाला पार्ट क्यों ले रहा हूँ? बिकॉज मैं ऐसा नहीं चाहता कि आप स्टूडेंट को ही एंट्रेंस वाला टेस्ट दो मैग्नेटिक इफेक्ट ऑफ इलेक्ट्रिक करंट एंड दिस पीपल विल से दैट आपको ये नहीं सिखाया. एकदम टफ लेवल का पार्ट भी एकदम इजीली आना चाहिए. एप्लीकेशन है ये. व्हाट इज इक्विलेटरल ट्रायंगल के सेंट्रोइड पे? मुझे पता नहीं आप लोगों को ज्योमेट्री कितना अच्छा आता है, बट ये डायग्राम्स मैं कोशिश करूंगा कि ये सेंट्रोइड पे मैग्नेटिक इंडक्शन फाइंड करें. अब इसकी लेंथ एल लेता हूं मैं, जैसे हमने वहां लिया था, so that I'm compare कर सकते हैं ना. इक्विलेटरल ट्रायंगल सारे एंगल्स इक्वल, यू नो दिस इज एन एंगल बाइसेक्टर होता है उसमें भी, तो ये क्या हो जाएगा? ये टोटल 60 होता है, तो ये 30 एंड ये भी 30. नाउ यू नो दैट मीडियंस आर परपेंडिकुलर बाइसेक्टर फॉर इक्विलेटरल ट्रायंगल. मीडियंस परपेंडिकुलर बाइसेक्टर भी होते हैं, तो ये 90 है. ये मीडियन है मतलब इसका मिड पॉइंट है. ओके okay, ये 30 ये 90 तो ये Yes, हमें करना है. ये करंट इसमें जा रहा है, हमें ये डिस्टेंस चाहिए ये वाला, क्योंकि हमें परपेंडिकुलर डिस्टेंस चाहिए ना ये, तो वी नीड हमारे पास ये 60, ये 60 आ गया. सिमिलरली यहाँ ये 90 होगा, ये भी 30 होगा, ये 60 होगा. आई गॉट 5 1 by 2. आई नो आई इज देयर. आई नीड दिस डिस्टेंस ए. हाउ मच इज दैट ए? ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस ए क्या होगा? मैंने कहा ना ज्योमेट्री लगेगा आपको. हमारे पास ये लेंथ है L/2. हिंट, ये लेंथ है ना L/2 है, क्योंकि ये टोटल L है ना, तो ये L/2 है. ये L/2 है. मेरे पास बहुत मेथड है प्रूफ करने का ये कितना आएगा, बट आपको जो सिंपल समझ में आया वो ये 60 के सामने वाली साइड L/2 है. 60 के सामने वाली साइड L/2 है. 60 के सामने वाली साइड क्या होती है? √3/2 ऑफ व्हाट? हाइपोटेन्यूस. हाइपोटेन्यूस. सो व्हाट इज हाइपोटेन्यूस? ये 2 कैंसिल. L/√3 हाइपोटेन्यूस क्या होगा? L/√3. 60 के सामने वाली साइड इज √3/2 ऑफ हाइपोटेन्यूस. तो हाइपोटेन्यूस क्या मिला? ये नीचे जाएगा तो L/√3. हाइपोटेनियस क्या मिलेगा? L/√3. हमें हाइपोटेनियस नहीं चाहिए, हमें 30 के सामने वाली साइड चाहिए. 30 के सामने वाली साइड क्या होती है? हाफ ऑफ हाइपोटेनियस. वेरी गुड. तो व्हाट इज हाफ ऑफ हाइपोटेनियस? हाइपोटेनियस कितना है? L/√3. तो व्हाट आई विल गेट? ए का वैल्यू क्या मिला? L/√3. क्या मिला? L/√3. ये स्टेप समझ में आएगा एक बार वापस से. देखो ये 30 60 90 मालूम है आपको. 60 के सामने वाली साइड हाइपोटेनियस की √3/2 ऑफ हाइपोटेनियस होती है. 60 के सामने वाली साइड L/2 है, तो मुझे हाइपोटेनियस मिला. और हाइपोटेनियस से मैंने 30 के सामने वाली साइड निकाली, क्योंकि 30 के सामने वाली साइड हाफ ऑफ हाइपोटेनियस होती है. सो व्हाट आई गेट? द वैल्यू ऑफ ए L/√3. क्या मिला? L/
टू रूट थ्री. बताओ व्हाट इज फॉर्मूला फॉर स्ट्रेट वायर. ये एक वायर के लिए म्यू जीरो अपॉन फोर बाई आई बाई ए. ए की जगह एक की जगह एल बाई टू इंटू साइन फोर्टी साइन फाइव वन प्लस साइन फाइव टू. कैन यू टेल मी व्हाट इज साइन सिक्सटी. रूट थ्री बाई टू. रूट थ्री बाई टू प्लस रूट थ्री बाई टू इज रूट थ्री बाई टू साइन सिक्सटी. और दूसरा साइन फाइव टू भी सिक्सटी है. रूट थ्री बाई टू प्लस रूट थ्री बाई टू रूट थ्री फोर बाई रूट थ्री रूट थ्री बाई टू प्लस रूट थ्री बाई टू रूट थ्री. ये ऊपर में यहाँ लिखता हूँ रूट थ्री. करेक्ट. ये स्टेप समझा. देखो एमसीक्यू टाइप क्वेश्चन है ये. या तो मैं उसका वो साइन सिक्सटी प्लस साइन सिक्सटी डिटेल में नहीं लिख रहा. इफ समवन फील्स दैट कि सर आपने लिखना चाहिए तो मैं लिख के दिखा रहा हूँ. बट मुझे लगता है सबको समझ में आया. साइन सिक्सटी प्लस साइन सिक्सटी रूट थ्री बाई टू प्लस रूट थ्री बाई टू इज रूट थ्री. और ये एल बाई टू रूट थ्री ऊपर जाएगा. टू रूट थ्री ऊपर जाएगा. व्हाट विल हैपन टू रूट थ्री एंड रूट थ्री. रूट थ्री इंटू रूट थ्री थ्री सिक्स. तो मुझे क्या मिलेगा सिक्स फॉर वन साइड. ये एक साइड का हुआ ना. दूसरी साइड भी वैसी है. तीसरी साइड इक्विलेटरल ट्रायंगल है. डिस्टेंस सेम है. वैसे ही ए आएगा वैसे ही थीटा आएगा. फाइव वन फाइव टू आएंगे. तो हमें ये बी वन मिला. तो व्हाट इज बी थ्री टाइम्स ऑफ बी वन. व्हाट इज बी में क्या है. बी वन में क्या है सिक्स है. एटीन. वेरी गुड. एटीन दैट इज एट अ सेंटर ऑफ एन इक्विलेटरल ट्रायंगल. सेंटर ऑफ इक्विलेटरल ट्रायंगल में क्या आएगा. म्यू जीरो अपॉन फोर बाय आई बाई एल इंटू into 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 what 18 mu 0 upon 4 by I by L into 18. This is for equilateral triangle ke center mein, square ke center mein, circular wall ke center mein, equilateral triangle ke center mein. हाँ ये कहानी आपको थोड़ी समझानी पड़ी मुझे. बाकी कुछ नहीं है. साइंस हिस्ट्री आपको मालूम है. ऐसे क्वेश्चन टफ मानते हैं लोग. क्यों पता नहीं. Why the people say that is a very tough question. But I think that जिनको मैंने straight wire सिखाया उनके लिए बहुत आसान है. Write down this formula. डायग्राम एंड फॉर्मूला. डन सर. डन. वेरी गुड. सम पीपल यस लेफ्ट. अब आप कह सकते हो कि सर हमें मैग्नेटिक इफेक्ट ऑफ इलेक्ट्रिक करंट जिस तरह हमने पढ़ा है वो सच में चैलेंजिंग है. आप स्ट्रेट वायर सर्कुलर कॉइल. अब मुझे कोई स्टैंडर्ड फिगर्स जैसे आइसोसेलस ट्रायंगल्स इक्विलेटरल ट्रायंगल्स स्क्वायर रेक्टेंगल्स ऐसे सब स्टैंडर्ड फिगर्स है उसका तो मैं निकाल ही सकता हूँ तुरंत. मुझे सब आप बताओ सर रेक्टेंगल का निकालना है. मैं आपको सब सिखाऊ उससे अच्छा जब समझ आएंगे तो आप कर पाओगे. बट कंसेप्ट सिखाया मैंने आपको. तो आपको मैंने इक्विलेटरल ट्रायंगल का स्क्वायर का सर्कुलर कॉइल का फाइनाइट वायर सेक्टर ये सब सिखाया है. सर्कुलर कॉइल अलग एक्सेस सिखाया है. तो आपको मैंने बेसिक सिखा दिया. आपको क्या करना है सर उसे अप्लाई करने का. ये मैं अप्लाई किया. मैंने स्ट्रेट वायर को अप्लाई किया. उससे बहुत सारे समझ में अप्लाई करना आएगा. तो आप जैसे जैसे अप्लाई करोगे मजा आने लगे यार. मुझे ये डेरिवेशन टॉपिक टफ पार्ट जिसे कहते हैं हम सिलेबस में सबसे मैग्नेटिक इफेक्ट ऑफ इलेक्ट्रिक करंट इस लेवल का अगर सिखाया गया है तो एनी स्टूडेंट हुड एनी एग्जाम एंट्रेंस में आप पक्का इसका मार्क्स स्कोर करोगे. अगर मेरी बात आपको झूठ लगती है ना तो मैं आपको एमसीक्यूज बताऊंगा बहुत सारे. छोटे छोटे तो एकदम आसानी से आएंगे. टफ वाला यही कहते हैं लोग. जिनको बेसिक नहीं सिखाया गया वो लोग नहीं कर पाते. तो मैंने लास्ट टाइम लास्ट लेक्चर में जो फील किया था ना वो आज मुझे काफी अच्छा लग रहा है कि स्टूडेंट अंडरस्टूड दिस पार्ट एंड हम वो लेवल पे पहुंच गए जहां सब स्टूडेंट अप्लाई कर पाएंगे. तो वो उसके स्टूडेंट ने ये लेक्चर अटेंड नहीं कर पाया होगा या लास्ट डेरिवेशन तो उनकी डेरिवेशन नहीं आएगा उसको. ये और मैं ये एंट्रेंस में इससे एमसीक्यू टेस्ट लूंगा ना उसमें क्वेश्चन डालूंगा. ऑल ब्रांच विल हैव एन टुगेदर टेस्ट एंड विल सी दैट व्हिच स्टूडेंट्स आर स्कोरिंग हाईएस्ट इन दैट. जिन लोगों को मैंने सिखाया एप्लीकेशन बेस समझ में आया. ओके ब्लर दिख रहा है श्रुति. हाँ सर नेमिंग क्लियर नहीं दिख रही डायग्राम. ओके अब दिख रहा है. हाँ हो गया.
डायग्राम का नेमिंग कर लो ए एल 60 60। तो आज मैंने जो ये टॉपिक सिखा है ये यहाँ तक एंड होता है। वो उसके बाद मुझे एक्चुअली मैंने आज गैल्वेनोमीटर का कहा था स्टार्ट करूंगा, बट हम लोग है ना महाराष्ट्र बोर्ड के सिलेबस के हिसाब से जो नई टेक्सटबुक आई है उसे एक बार मैं आपको उसका पीडीएफ पीपीडी जो बनाया आज आपको शाम को या रात को मिल जाएगा पीपीडी, कल के लेक्चर के लिए आप वो रीड करके आ सकते हो। तो ये मैंने जो आपको कहा ना कि पीपीडी बिकॉज मैंने इसीलिए नहीं दिया था क्योंकि आगे के टॉपिक्स में उसमें ऐड करते जा रहा हूँ, तो आपको पूरा चैप्टर पीपीडी फॉर्म में आपसे स्लाइड कर नेक्स्ट नेक्स्ट करते जाओगे और आपको पूरा चैप्टर समझ में आ जाएगा। जो आज मैंने फोटोज आपको दिखाया वो आपके पास लिखा हुआ है, तो एक रिविजन उससे भी हो जाएगा, मेरी राइटिंग वाला मिलेगा क्योंकि वो टाइप किया हुआ तो बहुत होता है, मेरी राइटिंग से बोर्ड पे लिखा हुआ आपको याद आएगा, सर हाँ ये बोला था आपने, यहाँ थीटा 90 ज्यादा था, ये डायग्राम है। तो मुझे लगता है सर मैंने डायग्राम आपको फोटो मतलब वो सेंड करके नहीं दिया है, मैं देखता हूँ वो डायग्राम भी है मेरे पास, बट आई डोंट वांट टू शेयर दैट डायग्राम, आपने खुद ड्रॉ किया हुआ है। अभी भी साइराज ब्लर दिख रहा है, डायग्राम हो गया ना तुम्हारा ये लिख के साइराज? ओके तो आज हम थोड़ा 5 मिनट जल्दी स्टॉप कर रहे हैं, आज का लेक्चर मुझे लगता है सबको समझ में आया, तो वी हैड फिनिश दिस टॉपिक एंड वी सी नेक्स्ट मतलब टॉपिक चैप्टर ही कम्प्लीट हुआ, टॉपिक कम्प्लीट हुआ है। तो नेक्स्ट डेरिवेशन हमने मैंने लास्ट में दो एमसीक्यूज भी बताया आपको, तो एवरीवन बाय बाय, हैव अ नाइस डे, या थैंक यू सो नाइस दैट यू से दैट यू अंडरस्टूड, थैंक यू सर, या नित्या या थैंक यू। Yes, doubt, पूछो। Yes, Aditi Jadhav, good, Aditya, thank you very much. Oh, Siddhi Vade, thank you. Siddhi, doubt है? Raise hand. Okay. Understood, sir. Thank you, Manasvi. Thank you very much. It is very nice when the students reply that you understood. Yeah, happy International Book Day for everyone. Nitya, I read your message. I was not able to reply. Nitya,